तुम रुको मत, बहते रहो। असफलताएं आती हैं, दिक्कतें आती हैं, पर तुम उनसे घबराओ मत। उन्हें लांग कर मेहनत करते चलो। तुम बहना सीखो, तुम चलना सीखो। तुम खुद ही देखोगे कि अगर तुम्हारे अंदर सब्र और हार ना मानने की कला है तो तुम यकीनन एक दिन कामयाब हो जाओगे। लेकिन अगर तुम रुक गए तो तुम उसी पानी की तरह सड़ जाओगे, जैसे एक रुका हुआ पानी, उसमें कीड़े पड़ जाते हैं। यह सुनकर उस लड़के के मन में ये ठान लिया कि अब जो कुछ भी हो